स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। ये एक क्रोम बुक आया है एचपी का, मॉडल देख लीजिए। प्रॉब्लम क्या है कि ये डेड है। और चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं एक बार। तो फ्रेंड्स ये हमने ओपन कर लिया है। तो फ्रेंड्स ये हमने इस बोर्ड निकाल लिया है और इसमें मैं आपको भी चेक करा देता हूँ। देख सकते हैं पावर ऑन हो गया है। देख सकते हैं टर्न ऑन हो चुका है। जैसे एक बार हम देख लेते हैं कौन कौन सा वोल्टेज बन रहा है। 3 बन रहा है और 2.8 बन रहा है और ये बायस का भी वोल्टेज बन ही रहा है। यहाँ पे 1.7 है, 1.3 5 वोल्ट। सिर्फ ये 1.0 रैम का वोल्टेज भी बन रहा है। यहाँ पे भी रेफरेंस वोल्टेज है, ये भी बन ही रहा है। तो चलिए एक बार बायोस करके देख लेते हैं। मैं भी बायोस का प्रॉब्लम हो।
तो चलिए फ्रेंड्स इसका बायोस कर ले। तो फ्रेंड्स हमने बायोस प्रोग्राम कर ली है, इसको हम वापस बैठा देते हैं। तो फ्रेंड्स इसको ऑन कर लेते हैं एक बार। तो देख सकते हैं ऑन हो गया है, यहाँ पे लाइट ग्लो हो गया है और आपको दिखा देता हूँ डिस्प्ले भी आ चुका है। चलिए हम इसको एक बार फिट कर लेते हैं, फिर आपको इसका डिस्प्ले दिखाते हैं। मैं एक बार इसका सर्विस कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये हमने पैक कर लिया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, डिस्प्ले भी आ चुका है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।